कहते आ भी उस्ताद उस्ताद हुंदा कि कोठे चढ़ के भुल्लीए ना पहला टंबा पौड़ी दा जिन्हें कहते उंगली फड़ के तुरना सिखाया होवे उन्होंने भुलना नहीं चाहिए उन्होंने भुलना नहीं चाहिए उस्ताद उस्ताद हुंदा कहते आ भी उस्ताद उस्ताद हुंदा कि कोठे चढ़ के भुल्लीए ना पहला टंबा पौड़ी दा जिन्हें कहते उंगली फड़ के तुरना सिखाया होवे उन्होंने भुलना नहीं चाहिए।